Hello students, as we have already discussed about the modulus function, its inequalities and some of its graphs. So in this lecture we will discuss the miscellaneous questions and some advanced concepts based on modulus function. So let's start with the concept mod a plus b is equal to mod a plus mod b. So what it indicates? Mod a plus b is equal to mod a plus mod b. If a and b both are positive, let's take the example, a is 2 and b is 3. So mod of 2 plus 3 is equal to mod 2 plus mod 3. So we can see here the answer is 5, and here also we have the answer 5. Okay, so 5 is equal to 5. And on the other hand, if we take both a and b negative, let's take the example minus 2 and minus 3. So minus 2 minus 3, it will be minus 5. Minus 5 ka mod will be 5. Okay, so here also we have 5, so 2 plus 3 is also equal to 5. So we have seen that mod a plus mod b is equal to mod of a plus b if a and b both are of same sign. If both a and b are positive, then also this will be equal. If both a and b are negative, then also this relation will hold true. Okay, so the answer of this equation, mod of a plus b is equal to mod a plus mod b, will be a b greater than equal to 0. So now let's understand the meaning of this a into b greater than equal to 0. Iska matlab hai a or b both are of same sign, either both are positive or both are negative. Okay, if both are positive, then positive into positive will be positive. If both are negative, negative into negative will also be positive. So the condition for this particular relation a plus b ka mod is equal to mod a plus mod b will be a into b greater than equal to 0. Jaise humne last lecture mein kuch questions ko originality of modulus se open kiya tha. But agar hum ye relation laga ke open karenge, to bahut hi complex questions bahut easy way mein solve ho jayenge. So we'll see some of those questions. Okay? और यहां पे हमने इक्वेलिटी क्यों यूज किया है, ए इंटू बी इक्वल टू जीरो, बिकॉज अगर इनमें से कोई भी एक जीरो हो गया, लेट्स टेक ए जीरो, देन हियर वी विल हैव मॉड बी, हियर आल्सो वी हैव मॉड बी, और इफ वी हैव बी जीरो, देन हियर वी हैव मॉड ए एंड हियर वी हैव मॉड ए, सो मॉड ए इज इक्वल टू मॉड ए. सो वी ऑल्सो हैव टू इंक्लूड ए इंटू बी ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो. सो आइदर बोथ ए एंड बी आर ऑफ सेम साइन. Same sign means either both are positive or both are negative, or one of them may be equal to 0. So this condition a into b greater than equal to 0 will cover all such cases. Okay? Abhi hum question mein bhi dekhenge is concept ko. Similarly, agar humare paas mod of a plus b is equal to mod a minus mod b hai, to iske liye bhi hume kuch aisi condition form karni hai jo ki is relation ko always true kare. Okay, so we can take the example to understand this particular relation. Let's take the example, let's take a as 7 and b as minus 3. B as minus 3. So 7 minus 3 ka mod will be 7 mod minus minus 3 mod. Here we have 7 minus 3 4, and here we have 7 minus 3 also equal to 4. Okay, so mod of a plus b is equal to mod a माइनस मॉड बी कब ट्रू होने वाला है, वो हम इस एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश कर रहे हैं. राइट, लेट्स ट्राई टू टेक बोथ ऑफ देम ऑफ द सेम साइन. वन और टू ले लेते हैं. वन माइनस टू का मॉड इक्वल टू वन का मॉड माइनस टू का मॉड. सो वी कैन इजली सी दैट इट विल बी इक्वल टू वन, बट इट विल बी इक्वल टू माइनस वन. तो ये तो बराबर नहीं हुए. तो वन और टू लेके जब हमने देखा, यहां पे वन प्लस टू आना चाहिए था. राइट, तो इट विल बी थ्री. तो अगर हम दोनों नंबर्स को सेम साइन का ले रहे हैं तो ये इक्वल नहीं आ रहे, बट जब हमने नंबर्स को ऑपोजिट साइन का लेके ट्राई किया तो यहां पे भी 4 आ गया और यहां पे भी 4 आ गया, तो दोनों इक्वल आ गए. तो इसी से हम अपना कॉन्सेप्ट बिल्ड करने जा रहे हैं. राइट, जैसे कि लास्ट कॉन्सेप्ट में अगर हम देखें, तो अगर ए और बी दोनों पॉजिटिव हैं, पॉजिटिव प्लस पॉजिटिव विल बी पॉजिटिव. पॉजिटिव का मॉड कैसे खुल जाएगा, एज इट इज. हम पहले वाला केस कर रहे हैं, ए और बी बोथ आर पॉजिटिव, ए और बी बोथ पॉजिटिव है,
तो पॉजिटिव प्लस पॉजिटिव विल बी पॉजिटिव, तो हम ए प्लस बी के मॉड को एज इट इज ओपन कर देंगे, और ये भी पॉजिटिव है और ये भी पॉजिटिव है, तो ये भी ए प्लस बी आ गया. सो दैट्स वाई जब दोनों पॉजिटिव थे तो ए प्लस बी इज इक्वल टू ए प्लस बी. अब हम दूसरा केस डिस्कस करते हैं जब दोनों के दोनों नेगेटिव हैं. जब दोनों नेगेटिव थे तो नेगेटिव प्लस नेगेटिव और बड़ा नेगेटिव, जैसे कि माइनस टू प्लस माइनस थ्री इट विल बी माइनस फाइव, है तो वो नेगेटिव नंबर, तो नेगेटिव नंबर का मॉड कैसे ओपन होगा? नेगेटिव नंबर के मॉड के आगे आपको माइनस लगा के ओपन करना पड़ेगा, राइट. और अगर हम ए को नेगेटिव ले रहे हैं इट इज ऑल्सो माइनस ए, और बी को अगर हम नेगेटिव ले रहे हैं तो ये भी माइनस बी होगा. तो इट मीन्स हमने देखा कि फॉर ए एंड बी बोथ पॉजिटिव दिस ए प्लस बी कम्स आउट टू बी इक्वल टू ए प्लस बी. इफ ए बी बोथ आर नेगेटिव देन दिस माइनस ऑफ ए प्लस बी इज इक्वल टू माइनस ऑफ ए प्लस बी. सिमिलरली वी हैव टू डिवाइज दी सिमिलर स्ट्रेटेजी फॉर दिस रिलेशन टू, राइट. सो लेट्स डिवाइज सम स्ट्रेटेजी फॉर दिस. ए प्लस बी का मॉड इज इक्वल टू मॉड ए माइनस मॉड बी. अगर हम ए को पॉजिटिव ले लेंगे और बी को अगर हम नेगेटिव ले लेंगे, लेट्स सपोज हमने ए को पॉजिटिव ले लिया और बी को नेगेटिव ले लिया, ठीक है, तो ये हो सकता है ए प्लस बी जब हम करेंगे पॉजिटिव में से कुछ नेगेटिव सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो कुछ नंबर बचेगा और उस नंबर का फाइनली हम ले रहे हैं मॉड. अब वो नंबर ए प्लस बी पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा ये किस पे डिपेंड करने वाला है? ये डिपेंड करेगा इस चीज के ऊपर कि ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड कितना आ रहा है, ठीक है. तो सिमिलरली अगर हम मॉड ए माइनस मॉड बी की बात करें तो मॉड ए माइनस मॉड बी में क्या होगा? मॉड ए तो जो है वो तो एज इट इज पॉजिटिव वैल्यू खुल जाएगा और मॉड बी बी पॉजिटिव बन जाएगा. सो इट विल बिकम ए प्लस बी, इट विल बिकम ए प्लस बी. तो यहां पे ये बन जाएगा ए प्लस बी, और ये वाला चीज ए प्लस बी का जो मॉड है ये ए प्लस बी बनेगा या माइनस ऑफ ए प्लस बी बनेगा, ये कौन गवर्न करेगा? ए प्लस बी बनेगा या माइनस ऑफ ए प्लस बी बनेगा? ये गवर्न करेगा कि जो पॉजिटिव वैल्यू है वो नेगेटिव वैल्यू के मैग्नीट्यूड से बड़ी है या उससे छोटी है. जैसे लेट्स टेक द एग्जांपल, वी ऑलरेडी टुक दिस एग्जांपल 7 and 3, ओके 7 and 3 द एग्जांपल वाज 7 plus 3 है ना, इट वाज देयर 7 and -3 वी टुक 7 and -3 तो देन वी चेक व्हेन वी टुक 7 and -3 दिस वाज 4 एंड दिस साइड वाज आल्सो 4 सो बोथ ऑफ देम वर इक्वल इन केस ऑफ 7 and -3, ठीक है. अब एक और एग्जांपल लेके देखते हैं, एक और एग्जांपल लेते हैं जिसमें कि दोनों को ऑपोजिट साइन का लेंगे बट ए का मैग्नीट्यूड हम कम लेंगे बी के मैग्नीट्यूड से. सो लेट्स टेक सम ऑफ द वैल्यूज. ए को हम ले लेते हैं 3, ओके, और बी को ले लेते हैं -6, तो ये बन गया 3 - 6 का मॉड. एंड ऑन द अदर हैंड राइट हैंड साइड वी हैव 3 का मॉड -6 का मॉड, सो इट विल कम आउट टू बी इक्वल टू 3, और यहां पे हमारे पास बन जाएगा 3 - 6 दैट इज -3, ओके. तो LHS वी आर गेटिंग एज 3 बट RHS वी आर गेटिंग एज -3, सो ये दोनों बराबर नहीं आए, आने भी नहीं थे, ठीक है. सो फ्रॉम हेयर वी कैन बिल्ड आर कॉन्सेप्ट दैट फॉर दिस रिलेशन टू बी ट्रू ए प्लस बी का मॉड इज इक्वल टू मॉड ए माइनस मॉड बी, इस रिलेशन को ट्रू होने के लिए इसको भी ए प्लस बी होना पड़ेगा और इसको भी ए प्लस बी होना पड़ेगा, ठीक है. तो एक तो ए और बी दोनों के साइन को ओपोजिट होना पड़ेगा, ए एंड बी बोथ आर ऑफ ओपोजिट साइन, तभी ये पॉसिबल है, अदरवाइज दिस इज नॉट पॉसिबल. ए इंटू बी लेस देन इक्वल टू 0. और क्या कंडीशन हमें इस पे अप्लाई करनी पड़ेगी? ए इंटू बी लेस देन इक्वल टू 0 से ये इंश्योर हो गया कि बोथ आर ऑफ ऑपोजिट साइन. जैसे कि वी टुक द एग्जांपल ऑफ 7 and -3, तो उसमें हमारे पास बोथ ऑफ देम वर इक्वल, बट जैसे हमने 3 and -6 का एग्जाम्पल लिया, इन दैट केस वी गॉट दिस साइड एज 3 बट दिस साइड एज -3, सो बोथ ऑफ देम वर अनइक्वल.
ओके. सो फ्रॉम हियर वी कैन इजिली सी दैट आर मोड ए शुड बी ग्रेटर देन मोड बी. ओके, मोड ए शुड बी ग्रेटर देन मोड बी. यू विल टेक सच वैल्यूज ऑफ ए एंड बी सो दैट मोड ए इज ग्रेटर देन मोड बी. वाई? बिकॉज दिस साइड वी हैव द मॉडुलस फंक्शन. मॉडुलस फंक्शन की जो रेंज है दैट इज फ्रॉम जीरो टू इन्फिनिटी, तो वो जीरो या जीरो से बड़ा होगा. तो हम अगर मॉड ए को मॉड बी से छोटा ले लेंगे, हियर वी विल हैव नेगेटिव साइन देन. सो दिस साइड इज ऑलवेज पॉजिटिव, सो दिस साइड शुड ऑल्सो बी ऑलवेज पॉजिटिव. ओके, सो फॉर बोथ ऑफ देम टू बी इक्वल, ए इन टू बी हैज टू बी लेस देन इक्वल टू जीरो, मीन्स बोथ ऑफ देम हैज टू बी ऑफ ओपोजिट साइंस, एंड मॉड ए हैज टू बी ग्रेटर देन मॉड बी. सो नाउ लेट्स ट्राई सम गुड क्वेश्चंस ऑन दिस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट. एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स प्लस फोर का मॉड इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर प्लस फोर एक्स का मॉड प्लस एक्स प्लस फोर का मॉड. अगर लेट्स सपोज हमें ये कॉन्सेप्ट ना आता जो हमने अभी डिस्कस किया है, और हम प्रीवियस ओरिजिनल कॉन्सेप्ट ऑफ मॉडुलस से चलते, तो देन वी हैड टू चेक द साइन ऑफ दिस फंक्शन, एंड देन वी हैड टू चेक द साइन ऑफ दिस फंक्शन ऑल्सो, एक्स स्क्वायर प्लस फोर एक्स एंड एक्स प्लस फोर ऑल्सो. सो एज पर द डिफरेंट डेफिनेशंस ऑफ एक्स वी हैड टू ओपन द मॉडुलस फंक्शन एंड देन वी कैन सॉल्व. सो क्वेश्चन उससे बहुत ही लेंदी हो जाता. नाउ लेट्स ट्राई टू अप्लाई दिस कॉन्सेप्ट. सो वी कैन सी दैट दिस फंक्शन एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स प्लस फोर हैज द रिलेशन विद एक्स स्क्वायर प्लस फोर एक्स एंड एक्स प्लस फोर. तो अगर हम इन दोनों फंक्शंस को ऐड कर दें, एक्स स्क्वायर प्लस फोर एक्स और एक्स प्लस फोर को, तो वी विल गेट एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स प्लस फोर. ओके, तो लेट्स ट्राई टू अप्लाई दिस कॉन्सेप्ट. ये बन गया एक्स स्क्वायर प्लस फोर एक्स प्लस एक्स प्लस फोर का मॉड इक्वल टू एक्स स्क्वायर प्लस फोर एक्स का मॉड प्लस एक्स प्लस फोर का मॉड. ओके, तो इसको हम अभी हमने डिस्कस किया ए बी की फॉर्म में. दिस इज समथिंग लाइक ए प्लस बी का मॉड इक्वल टू मॉड ए प्लस मॉड बी. मॉड ए प्लस मॉड बी, और ये कब ट्रू होता है? मॉड ऑफ ए प्लस बी इक्वल टू मॉड ए प्लस मॉड बी. दिस इज ट्रू इफ ए इंटू बी इज ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो. सो अगर हम ए इंटू बी को ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो करेंगे, फिर हमारे पास क्या बन गया? एक्स स्क्वायर प्लस फोर एक्स इंटू एक्स प्लस फोर ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो. नाउ एक्स स्क्वायर प्लस फोर एक्स को हम फर्दर फैक्टराइज कर सकते हैं. लेट्स डू इट. एक्स प्लस फोर इंटू एक्स प्लस फोर ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो. इसको कैसे सॉल्व करेंगे? फॉर दिस वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड द वेवी कर्व मेथड. सो लेट्स अप्लाई. तो हमारे पास जो क्रिटिकल पॉइंट्स हैं वो क्या आ गए हैं? एक जीरो और एक माइनस फोर. ओके, माइनस फोर एंड जीरो. एंड नाउ वी विल स्टार्ट द वेवी कर्व फ्रॉम अबव द एक्स एक्सिस, फिर वो बिलो जाएगी, फिर माइनस फोर से फिर अबव हो जाएगी. हमें चाहिए कि बताओ एक्स की ऐसी कौन सी वैल्यूज हैं जिसके लिए ये फंक्शन पॉजिटिव है. तो एक्स की ऐसी कौन सी वैल्यूज हैं जिसके लिए फंक्शन पॉजिटिव है, बताओ. तो इसमें हमारे पास ये वेवी कर्व जो है, बिकॉज एक्स इंटू एक्स प्लस फोर का यहां पे हमारे पास स्क्वायर आएगा, राइट? एक्स इंटू एक्स प्लस फोर का स्क्वायर आएगा. तो वेवी कर्व का हमें माइनस फोर पे साइन चेंज नहीं करना था, बिकॉज इवन पावर्ड रूट अपना साइन चेंज नहीं करता. सो बेसिकली माइनस फोर पे हम इसका साइन चेंज नहीं करेंगे. ये कुछ ऐसे बन गई वेवी कर्व. तो हमें चाहिए दोज रीजन ऑफ एक्स फॉर विच दिस फंक्शन इज पॉजिटिव. तो एक्स ऐसे कौन से रीजन एक्स के? तो देखो, ग्रेटर देन जीरो, एक्स को हम जीरो से बड़ा कुछ भी ले सकते हैं. एक्स मे बी, एक्स बिलोंग्स टू जीरो टू इन्फिनिटी. जीरो से इन्फिनिटी में हम एक्स को कुछ भी ले सकते हैं, और एक साथ में माइनस फोर भी लेंगे. वाई माइनस फोर? क्योंकि माइनस फोर इज द वैल्यू ऑफ एक्स एट विच ये फंक्शन विल बिकम जीरो. ओके, सो वी ऑल्सो हैव टू इंक्लूड द पार्ट फॉर विच दिस इनइक्वालिटी विल बिकम जीरो, एंड दिस विल बी द फाइनल आंसर, जीरो टू इन्फिनिटी यूनियन माइनस फोर. सो लेट्स टेक सम वैल्यू एंड चेक वेदर इट इज ट्रू और नॉट.
तो जीरो से इन्फिनिटी में आप कोई भी वैल्यू ले सकते हो. जीरो से इन्फिनिटी में लेट सपोज यू टेक वन, सो इट विल बिकम टेन एंड हेयर वी हैव फाइव प्लस फाइव अगेन टेन. सो फॉर दिस पर्टिकुलर रीजन द आंसर विल बी ट्रू. तो ये क्वेश्चन को हमने बहुत ही ईजी वे में कर लिया यूजिंग दी कॉन्सेप्ट दैट वी जस्ट डिस्कस्ड. सो इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर वी हैव द नेक्स्ट क्वेश्चन. फाइंड इंटरवल ऑफ एक्स सेटिस्फाइंग एक्स माइनस वन का मॉड प्लस फाइव माइनस टू एक्स का मॉड इज इक्वल टू थ्री एक्स माइनस सिक्स का मॉड. अगेन ऐसे ये कॉन्सेप्ट लगाने के लिए वी हैव टू लुक एट द क्वेश्चन केयरफुली कि जो ये गिवन फंक्शंस हैं क्या आपस में इनमें कोई रिलेशन है. तो वी कैन सी दैट थ्री एक्स माइनस सिक्स का x माइनस वन और फाइव माइनस टू एक्स के साथ रिलेशन है. क्या रिलेशन है? इन दोनों का सम करके हमने ये लिखा हुआ है. तो फर्स्टली वी नीड टू अंडरस्टैंड वन मोर थिंग. वन माइनस एक्स का मॉड इज सेम एज एक्स माइनस वन का मॉड. वाई वन माइनस एक्स का मॉड? तो वन माइनस एक्स के मॉड में से अगर हमने माइनस को बाहर भी ले लिया तो बेसिकली जो मॉड है वो इस माइनस को एलिमिनेट कर देगा. तो हम इसको मॉड एक्स माइनस वन भी लिख सकते हैं. वी कैन ऑल्सो डिस्कस दिस यूजिंग द डेफिनेशन ऑफ मॉडुलस. दिस वन माइनस एक्स का मॉड विल बी ओपनड पॉजिटिवली इफ वन माइनस एक्स इज पॉजिटिव एंड इट विल बी ओपन नेगेटिवली इफ वन माइनस एक्स इज नेगेटिव. ओके, सो इट विल बी बेसिकली वन माइनस एक्स इफ एक्स इज लेस देन वन एंड इट विल बी एक्स माइनस वन इफ एक्स इज ग्रेटर देन वन. एंड वेन यू विल चेक द डेफिनेशन ऑफ एक्स माइनस वन का मॉड इट विल कम आउट टू बी सेम. सो फ्रॉम दिस कॉन्सेप्ट वी कैन से दैट वी कैन ऑल्सो टेक माइनस कॉमन आउट फ्रॉम द मॉडुलस फंक्शन एंड वी कैन जस्ट एलिमिनेट दिस माइनस साइन. सो एक्स माइनस वन का मॉड विल बी इक्वल टू वन माइनस एक्स का मॉड. सो दिस वॉज समथिंग इंपॉर्टेंट टू डिस्कस इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड दिस फंक्शन. तो अब क्वेश्चन डिस्कस करते हैं. यस, एक्स माइनस वन का मॉड प्लस फाइव माइनस टू एक्स का मॉड इज इक्वल टू थ्री एक्स माइनस सिक्स का मॉड. तो जो फाइव माइनस टू एक्स का मॉड है इसको हम लिख सकते हैं टू एक्स माइनस फाइव का मॉड. हमने अभी अभी डिस्कस किया कि अगर हम माइनस साइन को मॉडुलस से बाहर ले लेते हैं तो उसमें भी कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता, वो इट विल रिमेन सेम. सो इज इक्वल टू थ्री एक्स माइनस सिक्स का मॉड. ओके, तो नाउ वी कैन सी इट इजिली कि दिस थ्री एक्स माइनस सिक्स इज एक्स माइनस वन प्लस टू एक्स माइनस फाइव. ये तो हमारे पास क्या बन गया, तो फॉर्मूले की फॉर्म में बन गया, ए प्लस बी का मॉड इज इक्वल टू मॉड ए प्लस मॉड बी. इसी के बेस तो हम अभी क्वेश्चंस करके हटे हैं. तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं, ए प्लस बी का मॉड इज इक्वल टू मॉड ए प्लस मॉड बी को? इसको सॉल्व करने के लिए हम लिखेंगे ए इंटू बी ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, दैट इज एक्स माइनस वन इंटू फाइव माइनस टू एक्स ग्रेटर देन इक्वल टू इंटू तो बेसिकली हम जो ए और बी यूज करेंगे वो इस फंक्शन के यूज करेंगे ना कि ओरिजिनल फंक्शन के, बिकॉज वी चेंज देम. ठीक है, और हमने अपना फॉर्मूला लगाने के लिए उनको मॉडिफाई करके ए को ये बना लिया और बी को ये बना लिया. सो वी विल अप्लाई द कॉन्सेप्ट एक्स माइनस वन इंटू टू एक्स माइनस फाइव ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो. तो यहां से हमारे पास आ गया वन एंड फाइव बाय टू. ओके, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव. नाउ व्हाट इज एक्स? माइनस इन्फिनिटी टू वन यूनियन फाइव बाय टू टू इन्फिनिटी. ओके, और वन पे हम क्या लगाएंगे, ओपन या क्लोज? क्लोज. व्हाई? बिकॉज हमें जीरो को इंक्लूड करना है. सो बेसिकली वी हैव टू इंक्लूड वन, तो हमें वन को इंक्लूड करने के लिए हमने यहां पे क्लोज लगाया. राइट, वन को अब अगर आप चेक भी करोगे इस फंक्शन में यू विल गेट थ्री एंड हेयर ऑल्सो यूल गेट थ्री. सो वन विल बी द पार्ट ऑफ आंसर एंड सिमिलरली फाइव बाई टू विल ऑल्सो बी द पार्ट ऑफ आंसर. ओके,
So in this way we can do such type of questions. So let's try the next question. So again ये एक अलग miscellaneous question है for modulus. In this question we have two variables in one equation. So basically we have to solve this equation and we have two variables x and y. So how to solve such type of questions? X plus 2 का mod is plus y minus 1 का mod is equal to 0. Such questions are solved using the concept of range. So let's discuss those concepts. So x plus 2 का जो mod होगा, इसकी जो range होगी, x plus 2 का mod, ये कहां से कहां तक vary करेगा? X plus 2 का mod, अगर हम इसका graph बनाएं या वैसे भी सोच सकते हैं, किसी भी function का modulus 0 से infinity में vary करता है, तो x plus 2 का mod भी 0 से infinity में vary करेगा. सिमिलरली y माइनस 1 का मॉड ये भी 0 से इन्फिनिटी में वेरी करेगा. तो किसी भी मॉडुलस की जो मिनिमम वैल्यू होती है दैट इज 0, और जो x को वो 0 वैल्यू कहां पे अचीव होगी? x प्लस 2 के मॉड की वैल्यू 0 विल बी अचीव्ड एट x इक्वल टू माइनस 2. तो माइनस 2 डालने पे दिस फंक्शन विल बिकम 0. एंड सिमिलरली वाई को 1 डालने पे दिस फंक्शन विल बिकम 0. तो हमें चाहिए दोनों का सम 0. इसकी भी मिनिमम वैल्यू 0 है, इसकी भी मिनिमम वैल्यू 0 है. दो फंक्शंस का सम हमें 0 चाहिए और उन दोनों फंक्शंस की मिनिमम वैल्यू 0 है. एंड तो ये तभी पॉसिबल है अगर दोनों के दोनों फंक्शंस ही मिनिमम हो जाएं और दोनों की वैल्यू ही 0 हो जाए. So only possible if x plus 2 का mod is equal to 0 and y minus 1 का mod is equal to 0. Okay. तो x की वैल्यू आगे हमारे पास minus 2 and y की वैल्यू आगे 1. This is the only xy pair which will satisfy this equation. इसके इलावा आप कुछ भी xy लेके देखो, अगर let's suppose ये 0 हो रहा है तो हो सकता है ये ना 0 हो, अगर ये 0 हो सकता है ये ना 0 हो, या हो सकता है दोनों ही 0 ना हो. तो दिस इज द ओनली पेयर ऑफ एक्स वाई व्हिच कैन सेटिस्फाई दिस इक्वेशन. ये जो रेंज बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, एक ही इक्वेशन में मल्टीपल वेरिएबल्स यूज किए जाते हैं, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस बनते हैं. आगे जाके हम ट्रिग्नोमेट्री में, क्वाड्रेटिक फंक्शंस में देखेंगे कि इसके जो क्वेश्चंस हैं काफी हाई लेवल के ऊपर बहुत अच्छे क्वेश्चन सेट किए जाते हैं जेई एडवांस में. ओके, तो वी विल डिस्कस दोस क्वेश्चंस इन द सबसीक्वेंट लेक्चर्स. Next question. So this looks bit easy. X square minus mod x minus 2 greater than equal to 0. Okay. So how can we solve this question? Firstly, again, we need to understand one more thing, that x square can be written as mod x ka square. X square can be written as mod x ka square. Dekho, x square jo hoga wo positive hoga. Mod x ka square bhi positive hoga. तो x स्क्वायर को हम मॉड x स्क्वायर से भी रिप्लेस कर सकते हैं. सो नाउ लेट्स चेंज दिस क्वेश्चन. इट विल बिकम मॉड x स्क्वायर माइनस मॉड x माइनस 2 ग्रेटर देन इक्वल टू 0. इट विल बिकम मॉड x स्क्वायर माइनस 2 मॉड x प्लस mod x minus 2 greater than equal to 0. So it will become mod x plus 1 into mod x minus 2 greater than equal to 0. Now we have got this mod x plus 1. What is mod x plus 1? Mod x is a positive function. It will also give us the answers from 0 to infinity. So when we will add 1 to this function, we'll get the answers from 1 to infinity. So it will be always positive. Okay. So it will be always positive. So, इसको ये ऑलवेज पॉजिटिव है तो इसको हम हटा सकते हैं, इसका कोई रोल ही नहीं है साइन डिटर्मिनेशन में, ये तो ऑलवेज पॉजिटिव फंक्शन है. सो इफ वी वॉन्ट टू मेक द प्रोडक्ट पॉजिटिव देन दिस फंक्शन मॉड एक्स माइनस 2 हैज टू बी पॉजिटिव. मॉड एक्स ग्रेटर देन इक्वल टू 2. नाउ दिस इज वेरी इजी टू सॉल्व दिस मॉडुलस इनइक्वालिटी. मॉड एक्स ग्रेटर देन इक्वल टू 2, व्हाट विल बी द आंसर? X belongs to minus infinity to minus 2 union
2 to infinity. This will be the answer of mod x greater than equal to 2. या तो माइनस टू से x को छोटा लेंगे या फिर 2 या 2 से x को बड़ा लेंगे. तो उस केस में वी विल गेट दिस पर्टिकुलर इनइक्वालिटी ट्रू. ओके, सो नाउ लेट्स डिस्कस द नेक्स्ट क्वेश्चन. सो दिस क्वेश्चन ऑफ मॉडुलस हैज द एप्लीकेशन ऑफ मॉडुलस ग्राफ. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट द ग्राफ ऑफ मॉडुलस, बट इन दिस क्वेश्चन वी हैव टू ऑल्सो कमेंट ऑन द सॉल्यूशंस ऑफ दिस पर्टिकुलर इक्वेशन. मॉड ऑफ 2x माइनस 1 प्लस मॉड ऑफ 3x माइनस 2 इज इक्वल टू k. ओके, सो लेट्स फर्स्टली प्लॉट द ग्राफ ऑफ दिस फंक्शन. 2x माइनस 1 का मॉड प्लस 3x माइनस 2 का मॉड. ठीक है, टू ड्रॉ द ग्राफ ऑफ दिस फंक्शन either we can go via different intervals of domain or we can just use our shortcut method that was just to check the value of this function at critical points and two or three other points, and by joining those points we can get the graph of this particular function. Okay, so what are the critical points? So critical points are 2x minus 1 ka mod, iske liye critical point kya jayega? Half. एंड फॉर 3x माइनस 2 का मॉड, इसके लिए क्रिटिकल पॉइंट आ जाएगा 2/3. ओके, सो हाफ के ऊपर अगर हम वैल्यू चेक करेंगे इस फंक्शन की, हाफ के ऊपर इसका आंसर क्या आ गया? 3/2 माइनस 2, दैट इज माइनस हाफ का मॉड इज अगेन हाफ. तो हाफ के ऊपर आंसर क्या आ गया हमारा? हाफ. 2/3 जब हम इस फंक्शन में इनपुट करेंगे तो आंसर क्या आ गया? 2/3 डालने पे दिस विल बी 0 एंड दिस फंक्शन विल बी, जब इसमें 2/3 इनपुट करेंगे, 2 × 2/3 माइनस 1, 4/3 माइनस 1 इज 1/3. ओके, सो 2/3 पे हमारे पास फंक्शन का आंसर आ गया 1/3, दिस इज 1/3. ओके, एंड एट 0, 0 पे जब हम चेक करेंगे, 0 पे इट विल बी 1, इट विल बी 2, 1 प्लस 2 इट विल बी 3. 0 पे हमारे पास आंसर आ गया 3. ओके, एंड देन चेक एट 1, 1 पे आंसर क्या आ गया? 1 पे दिस इज 1, दिस इज 1, 1 प्लस 1 वी हैव 2. तो अगर हम इन सब पॉइंट्स को कनेक्ट कर देते हैं, लेट्स कनेक्ट देम वाया स्ट्रेट लाइंस. वाई स्ट्रेट लाइंस? बिकॉज वी हैव द लीनियर फंक्शंस हियर. सो स्ट्रेट लाइन से जब हमने कनेक्ट किया तो वी हैव द कंप्लीट ग्राफ ऑफ दिस फंक्शन 2x माइनस 1 का मॉड प्लस 3x माइनस 2 का मॉड. तो दिस इज द इजी वे ऑफ ड्रॉइंग सच ग्राफ्स. ओके, अब हमें देखना क्या है कि ये ग्राफ k के इक्वल कब हो रहा है. ओके, नाउ हाउ टू ड्रॉ द ग्राफ ऑफ y इज इक्वल टू k? इट इज जस्ट अ स्ट्रेट लाइन पैरेलल टू x एक्सिस, लेट्स ड्रॉ इट. तो k, इट डिपेंड्स ऑन द वैल्यू ऑफ k. वो ग्राफ यहां पे भी बन सकता है, यहां पे भी बन सकता है, यहां पे भी बन सकता है, राइट? तो k की वैल्यू क्या है उस पे डिपेंड करेगा. लेट सपोज k इज समवॉट 1, तो ये ग्राफ ऐसे बन जाएगा. ओके, इफ वी हैव k इज इक्वल टू माइनस 2, तो ये ग्राफ कुछ ऐसे बन जाएगा. ओके, इफ वी हैव k इज इक्वल टू 0, तो ये ग्राफ x एक्सिस के ऊपर बन जाएगा. इफ वी हैव k इज इक्वल टू 1/2, तो ये ग्राफ यहां पे बन जाएगा. इफ वी हैव k इज इक्वल टू 1/3, तो ये ग्राफ ऐसे बन जाएगा. सो बेसिकली जो k का ग्राफ है वो इस चीज पे डिपेंड कर रहा है कि हमारे पास k की वैल्यू क्या है, पॉजिटिव है, नेगेटिव है, क्या वैल्यू है, उसके अकॉर्डिंग हम k का ग्राफ बना सकते हैं. और इसका ग्राफ हमने यूजिंग दी शॉर्टकट मेथड ऑफ ड्राइंग दी ग्राफ ऑफ मॉडुलस वो बना लिया. अब हमें इसके सॉल्यूशंस चाहिए. सो बेसिकली व्हाट आर दी नंबर ऑफ सॉल्यूशंस? जहां जहां पे ये ग्राफ k के ग्राफ को कट करेगा वहां वहां पे ये दोनों इक्वल हो जाएंगे. तो जितने पॉइंट्स पे इंटरसेक्शन होगी उतने ही हमारे पास आ जाएंगे सॉल्यूशंस. तो 2x माइनस 1 का मॉड प्लस 3x माइनस 2 का मॉड y इज इक्वल टू k के ग्राफ को कितने पॉइंट्स पे कट करेगा,
दिस विल डिपेंड ऑन द वैल्यू ऑफ k, राइट. तो अगर तो हमारे पास, हम देख पा रहे हैं इजिली, अगर तो हमारे पास k 1/3 है तो एक पॉइंट पे कटिंग होगी, अगर k 1/3 से बड़ा है तो दो पॉइंट पे कटिंग होगी, अगर k 1/3 से छोटा है तो कोई कटिंग नहीं होगी. सो ये क्वेश्चन तो बहुत ईजी हो गया यूजिंग दिस कॉन्सेप्ट ऑफ ग्राफ. तो हमारे पास टू रियल सोल्यूशन का आंसर क्या आ गया, टू रियल सोल्यूशन. अगर हम चाहते हैं कि ये ग्राफ, k का ग्राफ, इसके ग्राफ को दो पॉइंट्स पे कट करे, सो फॉर दैट वी हैव टू टेक k ग्रेटर देन 1/3. ओके, अगर हम चाहते हैं सिर्फ एक ही पॉइंट पे कट करे तो इन दैट केस वी हैव टू टेक k इज इक्वल टू 1/3. इफ वी वॉन्ट कि एक भी पॉइंट पे कट ना करे, मतलब कोई सोल्यूशन ना आए, सो फॉर दैट वी हैव टू टेक k लेस देन 1/3. सो डिपेंडिंग ऑन द वैल्यू ऑफ k, वी आर एबल टू डिटरमिन दैट दिस इक्वेशन हैज हाउ मेनी सोल्यूशंस. सो टू सोल्यूशंस इफ k ग्रेटर देन 1/3, एज वी कैन सी फ्रॉम द ग्राफ, ऐसे ही ग्राफ 1/3 के ऊपर है तो दो पॉइंट्स पे कट कर रहा है, 1/3 पे एक पॉइंट पे कटिंग मिल रही है हमें, और 1/3 से कम में कोई भी पॉइंट पे कट नहीं कर रहा. सो वी कैन सी दिस क्वेश्चन इजिली यूजिंग दी ग्राफ्स. ओके, नाउ लेट्स अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन. इन दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन वी हैव टू मॉडुलस फंक्शंस, x प्लस 2 का मॉड एंड x माइनस 1 का मॉड. तो दो मॉडुलस फंक्शंस को एक साथ हैंडल करना है विद द हेल्प ऑफ इनइक्वालिटी. ओके, तो लेट्स ट्राई दिस क्वेश्चन. तो मॉडुलस फंक्शन को ओपन करने के लिए सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि उसके अंदर का जो फंक्शन है दैट इज पॉजिटिव और दैट इज नेगेटिव. सो फॉर दैट वी हैव टू मार्क द क्रिटिकल पॉइंट्स, एंड द क्रिटिकल पॉइंट्स इज -2 and 1. -2 and 1 दो क्रिटिकल पॉइंट्स हैं हमारे पास. जैसे अगर हम x को, लेट सपोज वी टेक x एज -∞ to -2, अगर हम x को -2 से छोटा लेंगे, इन दैट केस ये मॉडुलस भी नेगेटिवली ओपन होगा और ये मॉडुलस भी नेगेटिवली ओपन होगा. तो दिस मॉडुलस विल बिकम माइनस ऑफ x प्लस 2, और नेक्स्ट मॉडुलस बन जाएगा हमारे पास प्लस ऑफ x माइनस 1 लेस देन x माइनस 1.5. ओके, तो दिस विल बिकम x ग्रेटर देन, x x से कैंसिल हो गया, दिस इज -3 प्लस 1.5 माइनस 1.5, x ग्रेटर देन माइनस 1.5. ओके, सो -1.5 आ गया. हमने तो x को -2 से छोटा लिया था और हमारे पास आंसर आ गया x ग्रेटर देन -1.5. ये जो रिलेशन है ये कब ट्रू था, दिस वॉज ट्रू फॉर x लेस देन इक्वल टू -2. हमारे पास आंसर आ गया x ग्रेटर देन -1.5. ओके, तो -1.5 से हमें बड़ा लेना है, जबकि स्टार्ट किससे किया था कि हम -2 से छोटा लेंगे, तो इनमें तो कुछ कॉमन ही नहीं आया. आप नंबर लाइन बना के भी ड्रॉ कर सकते हो, दिस इज -2, दिस इज -1, दिस वॉज एजम्पशन वॉज दिस, बट आंसर इज दिस वन. सो वी डोंट हैव एनी कॉमन पार्ट. सो फ्रॉम दिस पर्टिकुलर रीजन -∞ to -2 x बिलोंग्स टू phi. ओके, देर इज नो x विच कैन सेटिस्फाई दिस इनइक्वेशन. लेट्स चेक द अदर रीजन्स एज वेल. अदर रीजन्स में हमारे पास -2 से 1, -2 नहीं ले रहे हम, 1 ले रहे हैं. -2 से 1 की अगर हम बात करेंगे तो x प्लस 2, जिसको कि पहले हमने नेगेटिवली ओपन किया था, अब वो पॉजिटिवली ओपन होगा, और x माइनस 1 को नेगेटिवली ओपन करेंगे लेस देन x माइनस 1.5. x लेस देन, दिस इज 1, -2.5, x लेस देन -2.5. तो बेसिकली जब हमने -2 से 1 में लिया तो आंसर आ गया -2.5 से छोटा, जबकि x को हम क्या मान के चले हैं, -2 से 1, आंसर आ गया -2.5 से छोटा. अगेन इन दोनों का अभी आपस में कोई कॉमन नहीं आया, तो x बिलोंग्स टू 5. देन वी हैव
the other region, that is 1 to infinity. अब 1 to infinity में चेक करते हैं, 1 to infinity में दोनों के दोनों regions पॉजिटिवली ओपन होंगे, x प्लस टू और x माइनस वन दोनों के दोनों पॉजिटिवली ओपन होंगे, ऐसे बन जाएगा. तो हमारे पास बनेगा x ग्रेटर देन, दिस इज 4.5, x ग्रेटर देन 4.5, ठीक है, दिस इज x ग्रेटर देन, दिस इज 3 plus 1.5, 4.5. तो हम मान के चले थे x 1 से बड़ा, आंसर आ गया x 4.5 से बड़ा, तो दोनों का जो कॉमन पार्ट है दैट विल बी 4.5 से इन्फिनिटी. तो अगर हम x को इस रेंज में लेंगे 4.5 टू इन्फिनिटी, तो दिस विल सेटिस्फाई दिस इनइक्वेशन, अदरवाइज देर इज नो सच रीजन अदर देन दिस 4.5 टू इन्फिनिटी विच कैन सेटिस्फाई दिस इनइक्वेशन. अब ये क्वेश्चन जो है हम इसको सब्जेक्टिव फॉर्मेट में कर रहे हैं. अब इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, इसमें से मल्टीपल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बिल्ड किए जा सकते हैं, जैसे कि जैसे यही क्वेश्चन था. सो ऑप्शंस कैन बी गिवन फॉर दी के, सो दिस कैन बी मेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन. सिमिलरली इन दिस क्वेश्चन ऑल्सो ओके. और इसमें कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी बिल्ड किए जाते हैं, लेट्स सपोज हमारा इंटरवल आ गया 5 to 6, 5 to 7 आ गया, तो आपसे पूछा जा सकता है कि बताओ इसमें कितने इंटीजर्स हैं, कितने पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, सम ऑफ पॉजिटिव इंटीजर्स क्या है. सो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मल्टीपल वे से फॉर्म किए जा सकते हैं, सो वी नीड टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट. उसके अकॉर्डिंग जैसे भी क्वेश्चन मॉडिफाई किया जाएगा, अकॉर्डिंगली वी कैन आंसर दैट क्वेश्चन. ओके, नाउ वी हैव द नेक्स्ट क्वेश्चन. अगेन इन दिस क्वेश्चन वी एप्लीकेशन ऑफ ग्राफ विल बी देयर. हमें बताना है कि x माइनस वन का मॉड प्लस x माइनस थ्री का मॉड प्लस x माइनस फाइव का मॉड k के इक्वल होगा और इसका एक सोल्यूशन है, तो बताओ k क्या होगा. सो दिस इज सिमिलर टू द लास्ट टू लास्ट क्वेश्चन, राइट. सो इन दिस क्वेश्चन ऑल्सो वी हैव टू ड्रॉ द ग्राफ ऑफ x माइनस वन का मॉड प्लस x माइनस थ्री का मॉड प्लस x माइनस फाइव का मॉड. लेट्स ड्रॉ इट x माइनस वन का मॉड. सो विल यूज द शॉर्टकट मेथड. We want open each and every mod by defining the different type of intervals of x. We'll just do it simply by marking the critical points on the graph 1, 3 and 5, right? 1, 3 and 5. This is 1, this is 3 and this is 5. So we have marked these 3 points on the number line. So now let's check the value at 1. When you will put x equal to 1 in this particular function, we will get 2 plus 4, that is 6. This is 6, right? 2 plus 4 will be 6. Then at x equal to 3, we have 2 plus 2. 2 plus 2 will be 4. X equal to 3 pe hamare paas answer kya aayega? 4. Okay? Then at 5, we have 5 पे हमारे पास 4 प्लस 2 विल बी 6. सो ये 6 हो गया, ये 4 हो गया और ये अगेन वी हैव 6 ओवर हेयर. नाउ चेक द वैल्यू एट 0. 0 पे जब हम चेक करेंगे इट विल बी 8 प्लस 1, 9. 0 पे 9 हो जाएगा और 6 पे ये हो जाएगा 1 प्लस 3 प्लस 5. अगेन इट विल बी 9, ठीक है. तो ग्राफ विल बी समथिंग लाइक दिस. जब हम ग्राफ को बनाएंगे ये कुछ ऐसा बनने वाला है, ग्राफ बनने वाला है. अब हमारे पास इसका ग्राफ बन चुका है, हमें बताना है दिस इक्वल टू के के कितने सॉल्यूशंस हैं. तो बताइए दैट विल डिपेंड ऑन द वैल्यू ऑफ के. अगर के यहाँ पे होगा तो दो सॉल्यूशन, अगर के यहाँ पे होगा कोई सॉल्यूशन नहीं, अगर के यहाँ पे होगा तो एक सॉल्यूशन. हमें चाहिए एक सॉल्यूशन. So for one solution, k has to be equal to 4. If k is 4, so then this modulus, this basically equation has one solution. तो जितने भी ऐसे questions हैं modulus में जिसमें कि हमें number of solutions के ऊपर बात करनी है, उसमें you have to draw the graph. और graph बनाने का easy way हमें पता है, we can just plot the critical points and two other points and join all those. Because these all are linear graphs, linear straight line में तो
हमें दो पॉइंट चाहिए होते हैं एक लाइन प्लॉट करने में. सो दैट्स वाई दिस मेथड इज वेरी इजी फॉर प्लॉटिंग द ग्राफ्स ऑफ मॉडुलस फंक्शन. ओके सो नेक्स्ट भी हमारे पास एक क्वेश्चन है, x माइनस थ्री का मॉड की पावर 3x² माइनस 10x प्लस 3 इक्वल टू 1. ओके तो ये क्वेश्चन में मॉडुलस की एप्लीकेशन है बेसिकली एक. तो x माइनस थ्री का मॉड रेज टू पावर दिस इक्वल टू 1. अब सबसे पहले वी हैव टू डिस्कस कि आंसर किसी भी नंबर की किसी पावर का आंसर 1 कब आता है. लेट्स डिस्कस दिस फर्स्ट. ये हमारे पास बेस है और ये पावर है, इसका आंसर 1 कब आता है तो ये डिस्कस करते हैं. सबसे पहले फर्स्टली अगर कभी पावर 0 हो, एनी नंबर रेज टू पावर 0, राइट, एनी नंबर नॉट 0, एनी नंबर में हमें 0 नंबर नहीं लेना, किसी भी नॉन जीरो नंबर की पावर अगर हम 0 करते हैं वी विल डेफिनेटली गेट आंसर 1. किसी भी नॉन नंबर की पावर 0 कर दो आंसर 1 आएगा ही आएगा. ओके एंड सिमिलरली और क्या तरीके हैं आंसर 1 लाने के, अगर हम बेस को 1 ले लें 1 रेज टू पावर 1 की कुछ भी पावर कर दो, 1 रेज टू एनी पावर, इसका आंसर भी 1 आएगा, राइट. सिमिलरली अगर हम, ये हमने दो केसेस किए जिसमें कि आंसर 1 आ रहा है, या तो बेस को 1 कर दो पावर एनीथिंग हो जाए, या पावर को 0 कर दो बेस कुछ भी हो जाए, बेस कुछ भी में हमें 0 बेस नहीं लेना, राइट. एंड सिमिलरली वी हैव द थर्ड केस आल्सो इन विच लेट्स सपोज हम यहां पे -1 ले रहे हैं, -1 की इवन इंटीजर पावर का आंसर भी 1 होता है. -1 की अगर हम इंटीजर पावर करें, -1 की पावर 4 इट इज 1, बट अगर हम -1 की पावर ऑड करेंगे तो वो -1 आ जाएगा, हमें चाहिए 1. ओके सो 1 बनाने के ये तीन तरीके हैं. तो लेट्स नाउ अप्लाई दीज थ्री मेथड्स टू दिस पर्टिकुलर इक्वेशन. ठीक है, एक्स माइनस थ्री का मॉड की पावर ये है. सो सबसे पहला मेथड अप्लाई करते हैं जिसमें कि पावर को 0 बनाने जा रहे हैं, 3x² माइनस 10x प्लस 3 इक्वल टू 0. यहां से आ गया x 1 बाय 3 या x 3. क्या हम x को 3 ले सकते हैं? वी हैव टू इग्नोर दिस वैल्यू. व्हाई? बिकॉज एज आई हैव टोल्ड यू कि बेस 0 नहीं होना चाहिए, बेस शुड बी नॉन जीरो. ओके क्योंकि बिकॉज 0 की पावर 0 अनडिफाइंड होती है, 0 की पावर 0 का कोई आंसर नहीं आता. देन सेकेंडली नाउ अब बेस को 1 बना देते हैं. बेस क्या है? x माइनस 3 का मॉड 1. तो यहां से क्या आ गया, x माइनस 3 इक्वल टू 1, x माइनस 3 इक्वल टू माइनस 1. तो यहां से आ गया x इक्वल टू 4, x इक्वल टू 2, 2 एंड 4 आ गए. क्या बेस -1 हो सकता है? बेस -1 मॉड ऑफ x -3 है, मॉड नेगेटिव होता ही नहीं है, तो बेस -1 कैसे हो जाएगा? तो वी कांट टेक बेस -1. सो x -3 का जो मॉड है वो 1 हो सकता है या फिर पावर 0 हो सकती है. सो वी हैव गॉट दीज वैल्यूज x इक्वल टू 1/3, 2 एंड 4. ये तीन वैल्यूज हैं x की जो हमारी इस पर्टिकुलर इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगी. ओके सो लास्ट पार्ट ऑफ दिस मॉडुलस फंक्शन, इसमें हमने और कॉम्प्लेक्सिटी इंट्रोड्यूस की एंड हमने y के ऊपर भी मॉड लगा दिया. दिस इज मॉड x प्लस मॉड y इक्वल टू 1. तो इस फंक्शन को समझने, इस बेसिकली इक्वेशन को समझने की कोशिश करते हैं. इसमें y के ऊपर भी मॉड लगा हुआ है, ठीक है, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? सो एज यू नो दैट हमने अभी तक सिर्फ x के ऊपर वाले मॉड को हैंडल किया है. x के ऊपर वाले मॉड को कैसे हैंडल किया है? यूजिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ रियल नंबर लाइन. तो रियल नंबर लाइन में हम बेसिकली x को कुछ वैल्यूज तक पुट करते थे तो वो नेगेटिव होता था, कुछ आगे की वैल्यूज के लिए वो पॉजिटिव होता था. नाउ वी हैव टू कंसीडर बोथ मॉडुलस ऑन बोथ x एंड y. सो इट मीन्स वी हैव टू डील विद द क्वाड्रेंट्स. सो ये हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट है,
दिस इज सेकंड, दिस इज थर्ड एंड दिस इज फोर्थ. इन दिस फर्स्ट क्वाड्रेंट बोथ एक्स एंड वाई आर पॉजिटिव. इन सेकंड क्वाड्रेंट एक्स इज नेगेटिव, वाई इज पॉजिटिव. इन थर्ड क्वाड्रेंट एक्स नेगेटिव, वाई नेगेटिव. इन फोर्थ क्वाड्रेंट वी हैव एक्स पॉजिटिव, वाई नेगेटिव. सो सबसे पहले इस क्वेश्चन को हम फर्स्ट क्वाड्रेंट के लिए सॉल्व करते हैं. फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमारे जो एक्स और वाई दोनों के दोनों पॉजिटिव हैं, तो मॉड एक्स भी पॉजिटिवली खुल जाएगा और मॉड वाई भी पॉजिटिवली खुल जाएगा और ये आ जाएगा मॉड एक्स प्लस मॉड वाई इक्वल टू वन. ओके, सिमिलरली जैसे हमने फर्स्ट क्वाड्रेंट में किया ऐसे हम सेकंड क्वाड्रेंट में कर सकते हैं. सेकंड क्वाड्रेंट, सेकंड क्वाड्रेंट में एक्स नेगेटिव है, वाई पॉजिटिव है, तो उसमें मॉड एक्स का माइनस एक्स हो गया, मॉड वाई का वाई हो गया, ये बन गया. देन वी हैव, जैसे हमने सेकंड किया ऐसे ही हमारे पास थर्ड क्वाड्रेंट आ जाएगा. थर्ड क्वाड्रेंट, ओके, थर्ड क्वाड्रेंट में दोनों के दोनों नेगेटिव हो जाएंगे, तो यहां से हमारे पास आ गया माइनस एक्स माइनस वाई इक्वल टू वन. देन वी हैव फोर्थ क्वाड्रेंट, फोर्थ क्वाड्रेंट में एक्स पॉजिटिव होगा, वाई नेगेटिव होगा, राइट, एक्स पॉजिटिव होगा, वाई नेगेटिव होगा, तो मॉड एक्स को एक्स खोल देंगे, मॉड वाई को वाई माइनस वाई से ओपन कर देंगे. तो बेसिकली हमने फोर के फोर क्वाड्रेंट्स में ये चेक कर लिया कि जो हमारे पास गिवन इक्वेशन थी वो कैसे ट्रांसफॉर्म हो रही है, बिकॉज इट्स ईजी टू हैंडल दिस इक्वेशन. मॉड की फॉर्म में इक्वेशन को हैंडल करना वॉज डिफिकल्ट, बट इट्स ईजी टू हैंडल दिस इक्वेशन, राइट. तो अब हम इसके बाद इसके ड्रॉ कर लेते हैं. लेट्स ड्रॉ दिस नाउ. फॉर बोथ पॉजिटिव वी हैव द ग्राफ ऑफ एक्स प्लस वाई इक्वल टू वन. एक्स प्लस वाई इक्वल टू वन का ग्राफ कुछ ऐसे बनेगा, ठीक है, दिस इज जीरो वन, दिस इज वन जीरो. ये किसका ग्राफ है? एक्स प्लस वाई इक्वल टू वन का. फिर हम बात करते हैं दिस इज वाई माइनस एक्स इक्वल टू वन इन सेकेंड क्वाड्रेंट. तो अगर आप y को 1 पुट करोगे x 0 आ गया, मीन्स दिस पॉइंट. अगर आप x को माइनस 1 पुट करोगे तो y 0 आ गया, मीन्स दिस पॉइंट. सो वी हैव ग्राफ लाइक दिस, दिस इज माइनस 1 0 एंड वी हैव द ग्राफ ऑफ y माइनस x इक्वल टू 1. थर्ड क्वाड्रेंट में हमारे पास किसका ग्राफ है? x प्लस y इक्वल टू माइनस 1 का. तो जब हम उसको ड्रॉ करेंगे वो कुछ ऐसा आ जाएगा. किसका ग्राफ है ये? x प्लस y इक्वल टू माइनस वन. फोर्थ क्वाड्रेंट में वी हैव द ग्राफ ऑफ एक्स माइनस वाई इक्वल टू वन. तो वो कुछ ऐसे बन जाएगा, दिस इज एक्स माइनस वाई इक्वल टू वन. ओके, इन दिस पर्टिकुलर केस इट विल बिकम अ स्क्वायर. ओके, राइट. तो इन दिस लेक्चर वी हैव बेसिकली डिस्कस्ड अबाउट द मॉडुलस फंक्शन. ओके, मॉडुलस फंक्शन के लास्ट लेक्चर में हमने मॉडुलस इनइक्वालिटीज डिस्कस की. अभी हमने मॉडुलस के कुछ मिसलेनियस क्वेश्चंस एंड मिसलेनियस कॉन्सेप्ट डिस्कस किए. ओके, सो दिस इज इट फॉर द मॉडुलस फंक्शन. वी विल डिस्कस अबाउट द नेक्स्ट फंक्शन इन द नेक्स्ट लेक्चर.